हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल टेक्निकल गुरु मनी में। आज फिर से हम आपके सामने लेके आए हैं एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट जो कि है आई गियर का कीबी वायरलेस कीबोर्ड। बहुत ही मतलब आप अगर आप इसको देखेंगे तो बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है। और इस प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो ये प्रोडक्ट जो है ये बहुत ही यूजफुल रहता है। बिकॉज ऑफ अगर नॉर्मल आज के टाइम पे अगर आप अपने लैपटॉप को एज ए डेस्कटॉप की तरह यूज करना चाहते हैं तो आपके लिए एक एक्सटर्नल जो कीबोर्ड और माउस होना बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज ऑफ उतने ही कंफर्टेबल तरीके से आप इस प्रोडक्ट को एंड आप जो अपने जो काम के अंदर है वो एफिशिएंसी लेके आ पाएंगे। तो आइए करते हैं अनबॉक्सिंग। फर्स्टली आप एक लुक लीजिए कितना प्रीमियम बॉक्स जो है वो इस प्रोडक्ट का बनाया गया है। जिसके अंदर अगर हम ब्रांडिंग की बात करें तो आई गियर का कीबे प्रोडक्ट की मेंशन है। एंड इसके बैक साइड में प्रोडक्ट के जो है आप देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का जो प्रोडक्ट है वो शो किया गया है। और ये जो प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, ये जो प्रोडक्ट है ये कॉम्बो के साथ आता है जिसके अंदर आपको कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो जो है वो आपको प्रोवाइडेड रहेगा। इसके अंदर आपको बहुत ही फुल साइज अगर मैं बात करूं तो आपके जो कीज हैं वो रहती है। एंड ये जो फील है बेसिकली प्रॉपर जैसे पुराने जमाने में आपने टाइपराइटर देखे होंगे ना, तो सेम एज इट इज वैसी ही फील जो है ये कीबोर्ड आपको देने वाला है। जैसे जब आप यूज करते हैं तो इसका जो साउंड है वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आइए चलिए करते हैं फर्स्टली इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग। फर्स्टली अनबॉक्सिंग करते हैं, इसको यहां से कट करेंगे और यहां से इसकी टिपिंग हटाएंगे। एंड अगर हम इसको अनबॉक्स करते हैं तो फर्स्टली इसको ओपन करते ही वाह, मतलब आप पैकेजिंग देखिए कितनी प्रीमियम पैकेजिंग जो है वो इसके अंदर आपको मिल रही है। फर्स्टली एक कीबे का आप कह सकते हो कि इसमें जो पेपर है वो दिया गया है एज ए प्रोटेक्शन के लिए। इसके बाद में हमारा आ जाता है कीबोर्ड। एंड इसके साथ कीबे की जो एक मैनुअल है कि आप इस प्रोडक्ट को किस तरीके से यूज कर पाएंगे। बहुत ही छोटी सी मैनुअल है और बहुत ही प्यारी डिजाइन की गई है। आप देखिए मतलब कितना प्यारा इसको डिजाइन किया गया है। तो ये रहेगा, इसको हम रख देते हैं साइड में। एंड इसके साथ एक ब्रश भी आया है। ब्रश इन द सेंस कि अगर आपके कीबोर्ड में कहीं भी डस्ट या इस तरीके के हो तो आप इस प्रोडक्ट को बहुत ही नीट एंड क्लीन तरीके से इसको यूज कर पाएंगे, आप इसकी इजीली क्लीनिंग कर पाएंगे। तो ये है हमारा कीबे का एक वायरलेस कीबोर्ड। आप देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी जो है वो इसके अंदर आपको दी गई है। जो बटन्स की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ही मतलब क्वालिटी इसकी जो अगर देखा जाए तो बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के साथ इस प्रोडक्ट को बनाया गया है। एंड इसकी जो फिट एंड फिनिश है वो भी बहुत ही अच्छी है। आप ये देखिए प्रीमियम, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का जो ये प्रोडक्ट है ये आपको फील हो रहा है। इसके साथ जो है हमें सेम एज इट इज जैसे मैंने आपको बताया ये कॉम्बो है। तो इसके अंदर हमें एक वायरलेस माउस भी प्रोवाइड हो रहा है। और माउस भी देखा जाए तो बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी एंड फिनिशिंग आपको यहाँ पे नजर आ रही होगी। इसको अगर हम यूज करने की बात करें तो इसके अंदर आपको ऑलरेडी एक सेल दिया गया है। एंड इसके साथ आपको एक कनेक्टर भी प्रोवाइडेड है जो कि हम अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके मैं अभी आपको दिखाता हूँ। हम रख देते हैं साइड में। तो गाइस अभी मैं इस कीबोर्ड को अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करने वाला हूं। बहुत ही मतलब अगर देखा जाए तो सिर्फ एक सिंगल की जो है वो हमें कनेक्टर जो है वो हमें इसको कीबोर्ड एंड माउस के साथ मिलता है। जिस बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया ये वायरलेस है तो इस कनेक्टर के थ्रू आप इस लैपटॉप में अपने कीबोर्ड एंड माउस दोनों को ही कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें नॉर्मल देखा जाए तो कहीं भी इसके अलावा मुझे कोई एक्स्ट्रा एक्सटर्नल जो है वो ब्लूटूथ डिवाइस नहीं मिला है। यहाँ आप इजीली इसमें सेल या बैटरी के थ्रू आप इसको यूज कर सकते हैं। इसको कनेक्ट नहीं किया। फर्स्टली बैटरी भी इसके साथ प्रोवाइड होती है जिसको हम रिमूव करके मैं अभी आपको इसको यूज करके दिखाता हूँ। तो ये जो बैटरी है वो इसके अंदर इस तरीके से यूज होगी। एंड
ठीक है। अब मैं लैपटॉप के साथ इसको कनेक्ट करने वाला हूँ, दिस साइड, यहाँ पे। वाव, मतलब कि कोई कॉन्फ़िगरेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, जस्ट लाइक कि जैसे ही मैंने जो ब्लूटूथ डिवाइस है, आप अगर इसमें आपको नजर आ रहा हो, तो जैसे ही मैंने ब्लूटूथ डिवाइस को इसके अंदर कनेक्ट किया, यूज किया, तो एज इट इज ये जो माउस है ये ऑपरेशनल हो चुका है, वर्किंग हो चुकी है। अब हम यूज करके देखते हैं अपने कीबोर्ड को। कीबोर्ड में फर्स्टली मैं कोई वर्ड की फाइल ओपन कर लेता हूं, जिसमें मैं आपको प्रॉपरली जो कीबोर्ड के साथ टाइपिंग करके दिखाता हूं। तो गाइस, अब मैं इसको यूज करने वाला हूं। आपको मैं थोड़ा सा जो इसका जो फॉन्ट साइज है वो बढ़ा देता हूं, ताकि स्क्रीन पे आपको इजीली ये चीज बनी नजर आ जाए। तो अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं, और मैं देखिए बहुत ही प्रीमियम फिनिश के साथ इसको आप एज इट इज इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर प्रीमियम फिनिश की बात करूं तो सीरियसली ये जो प्रोडक्ट है ये बहुत अच्छा लगा मुझे, रियल बहुत पसंद आया, बिकॉज इसकी जो फिट एंड फिनिश है वो बहुत प्रीमियम फील दे रही है। कि अगर कोई गेस्ट भी आया है और ये कीबोर्ड अगर आपके लैपटॉप या किसी भी टेबल पे पड़ा है, स्टडी टेबल पे भी पड़ा है, तो लिटरली ये बहुत ही प्रीमियम फील जो है वो आपको देने वाला है। तो गाइस, आई थिंक आपको ये लैपटॉप नजर आ रहा होगा, तो डेफिनेटली अभी इसमें देखिए कि मैं इसको यूज करके दिखा रहा हूँ कि जस्ट लाइक, हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। अगर सॉरी, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देख सकते हैं बहुत ही मतलब क्वालिटी के प्रोडक्ट की बात करें तो आप इजीली यहाँ पे इनको यूज कर पाएंगे। एंड इसको बाहर की अगर बात करें, जैसे जस्ट लाइक एज अ सेव करने की बात करें, तो आप इजीली इस प्रोडक्ट को यूज कर सकते हैं। तो गाइस, कैसा लगा आपको ये प्रोडक्ट? मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का जो कीबोर्ड एंड माउस की जो फिनिशिंग है इज ऑल्सो ग्रेट। सीरियसली मुझे तो पर्सनली ये दोनों ही प्रोडक्ट बहुत ही ज्यादा पसंद आए हैं, बिकॉज ऑफ इसकी जो कीबोर्ड की जो फिनिशिंग एंड जो क्वालिटी है वो सीरियसली बहुत ही औसम है। एट द प्रेजेंट अगर आप इस प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हैं तो ये प्रोडक्ट हमारे स्टोर पे ऑलमोस्ट 3500 का आपको मिल जाएगा। अगर आप इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं और इस वीडियो को दिखाएंगे तो डेफिनेटली हम कुछ ना कुछ आपके लिए एक एक्स्ट्रा जो रिगार्ड एंड बेनिफिट जो है वो आपके लिए डेफिनेटली लेके आएंगे। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो मैं कमेंट बॉक्स के अंदर इसकी फुल डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन जो है वो मैं डाल देता हूँ। एंड अगर आप ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं तो इसमें स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स पे भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप इस प्रोडक्ट को बाय कर पाएंगे। तो गाइस, कैसा लगा आपको ये प्रोडक्ट? प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और ऐसे ही अगर नए नए प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग आप देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्किल में भी जरूर शेयर कीजिएगा। और अगर कोई नया प्रोडक्ट आप अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं तो प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए आपसे जल्दी ही दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए टिल देन टेक केयर, बाय बाय, थैंक यू वेरी मच।